झूठ। झूठ अगर बार बार, कई बार सबके सामने इमोशनली और कॉन्फिडेंस के साथ बाबुलंद आवाज में कही जाए, तो हकीकत का चोला पहनकर जमाने के सामने सच बनकर आ जाता है। फिर जिस पर उस झूठ की वजह से जुल्म हुआ, वो चाहे कितना भी बिलक बिलके क्यों ना रोए, कितना भी चीखे चिल्लाए, ये सोसाइटी उसके माथे पर गुनहगार का तिमका चिपका देती है। और वह बेगुनाह अपने इस कभी ना किए हुए गुनाह का बोझ जिंदगी भर उठाता है। ऐसे लोग आपको अदालत और जेल के चक्कर काटते हुए काफी मिलेंगे। अपने लिए इंसाफ के गुहार लगाते हुए पता नहीं ये बेगुनाह लोग शमशान और कब्रिस्तान तक पहुंच गए। उनके साथ चिता में जल के रह गया वो सच, वो हकीकत जिसके लिए वो ताउम्र जीते रहे। ऐसे ही एक झूठे इल्जाम में मैंने अपने पापा को खोली, बस बन के रह गया एक बेसहारा बेसहारा यतीम। जिल्लत जुल्म और मुफलिसी की लड़ाई मैंने अपने कलम से अपनी ताकत में लड़ी है, और समाज में मैंने अपनी एक नई पहचान बनाई। जिस अदालत में मेरे बाबा सर झुकाकर खड़े हुए, आज उसी अदालत में काला कोट पहनकर शर्म से सर उठा के खड़ा रहता हूं मैं। जो समाज कल तक मुझे धिक्कारता था, आज वही समाज मुझे सलाम ठोकता है। कसम खाइए, मैं कसम खाइए, मैंने कोई भी मजलूम, कोई भी मुफलिस, किसी के भी झूठ के सामने सर नहीं झुकाया।